यही वो दरवाज़ा है जिसकी वजह से इस पूरे किले के अंदर भूतिया घटनाओं की जो चर्चा वो बड़ी है। नारायण राव जो थे वो इसी स्थान पर जल रहे थे और अपने काका यानी कि चाचा को पुकार रहे थे बचाने के लिए। अब हम दोस्तों पहुंच चुके हैं यहाँ के गणपति रंग महल में, जिसे दीवान खाना कहा जाता है। इसका कंस्ट्रक्शन 1755 में करवाया गया था बाजीराव जी के द्वारा, जिनका शासनकाल 1740 में शुरू हुआ था और उन्होंने गणपति फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने के लिए इस रंग महल का निर्माण करवाया था। यहाँ पास में ही आप देखेंगे तो काफ़ी सारी और भी इमारत हैं जो उसके बाद में लगातार जो शासक आए उन्होंने इसका कंस्ट्रक्शन करवाया था। सामने की तरफ आपको जो एक बगीचा दिखाई दे रहा है, यहाँ पर देख के लगता है कि फाउंटेन वगैरह लगे रहते होंगे और इसको चीमन बाग का नाम दिया गया है। थोड़ा सा अंदर से हम इसके कंस्ट्रक्शन को देख लेते हैं कि किस प्रकार से ये एक दूसरे साथ में कनेक्टेड थे और फाउंटेन वगैरह यहाँ पर चला करते थे नेचुरल तरीके से। ऐसा बताते हैं कि इस पूरे हॉल के आसपास बाद में जो नाना फडणवीस थे, जो प्राइम मिनिस्टर थे सवाई माधवराव के, जिनका शासनकाल 1774 से 1795 का था, उन्होंने यहाँ पर कुछ और भी आसपास रूम वगैरह बनवाए थे। और एक व्यक्ति थे कैप्टन मूर, जो 1791 में जब यहाँ पर आए तो उन्होंने इस पूरे हिस्से को देखा। ग्रीन रंग की, रेड रंग की कारपेट लगी हुई थी, काफ़ी सुंदर बना हुआ था ये वाला हिस्सा। और इस बगीचे के अंदर मैं आपको ना एक छोटी सी चीज़ दिखाता हूँ। आप थोड़ा सा इधर आइए, देखो इस पूरे अलग अलग डिज़ाइंस के अंदर कनेक्टिविटी के लिए बीच में आपको पाइप सिस्टम दिखाई दे रहा होगा। सो ये एक कनेक्टिविटी थी कि अगर एक इस हिस्से में पानी डालेंगे तो वो पानी पूरे इस बगीचे में फैल जाएगा। और फेस्टिवल जो था गणपति जी का वो यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता था। अब हम दोस्तों पहुँच चुके हैं खिड़की दरवाजे को देखने के लिए, जहाँ पर एक वक्त पहले 40-50 जो सैनिक थे तैनात रहा करते थे। और इसका जो नाम है खिड़की दरवाज़ा वो इसकी विशेषता की वजह से पड़ा है। मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर कि आपको एक ना छोटा सा दरवाज़ा यहाँ देखने को मिलेगा। इसी खिड़की की वजह से इसका जो नाम है रास्ते का वो रखा गया है और एक बारी में एक ही व्यक्ति अंदर आ जा सकता था। आज के वक्त में भी देख सकते हैं कि मजबूती की दृष्टि से बहुत हमें स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है। बंद करने के लिए उस समय की वही साकल वगैरह दिखाई दे रही है, ताले वगैरह यहाँ पे दिखाई हमें दे रहे हैं। अब चलते दोस्तों दूसरी दिशा में। आसपास के क्षेत्र में बने हैं दोस्तों यहाँ पर 8 पानी के हौज यानी कि अलग अलग फाउंटेन, और यही कारण बना था सवाई माधवराव की डेथ का भी, जो कि 7वें पेशवा थे। बताते हैं कि एक बार वो यहाँ पर गिर गए थे और एक जो फाउंटेन है ना वो उनके पैर के अंदर घुस गया था, जिसकी वजह से उनकी डेथ हो गई थी। तो इस पूरे हिस्से पे बने हुए हैं 8 अलग अलग फाउंटेन, जिससे कि पानी यहाँ पर निकला करता था। यहाँ पर दोस्तों हम उस वक्त का एक हौज देख पा रहे हैं, एक पानी का एक कंटेनर देख पा रहे हैं, जिसे आप छोटा वेल बोल सकते हो, पानी स्टोरेज बोल सकते हो, जो आज के समय में हमें ऐसा मालूम पड़ता है। देख सकते हैं इसका जो थोड़ा सा अंदर का डिज़ाइन है वो थोड़ा सा यूनिक बना हुआ है। और अब मैं दोस्तों आपको दिखाने वाला हूँ जो ये पूरा एरिया बना हुआ है ना, इसे बोला जाता है नाना साहेब पेशवा का ही महल। और इसी एरिया को 1827-28 के वक्त में जब आग लगी थी ना, तब ये वाला एरिया यहाँ पर जला दिया गया था। तो उनके महल के जो अवशेष हैं वो नहीं देखने को मिलते हैं। और दोस्तों ये वाला जो हिस्सा बना हुआ ना, इसे बोला जाता है खुशाबा हेबत सिंह का निवास स्थान। और ये जो व्यक्ति था ना वो मस्तानी के सन ऑफ अली बहादुर जो था उसका मतलब ग्रैंडसन था। कह सकते हैं कि मस्तानी जो थी बाजीराव पेशवा की दूसरी जो पत्नी थी उनका ग्रैंडसन था और वो इसी हिस्से में रहा करता था। ऐसा बताते हैं कि जब बाजीराव पेशवा प्रथम मस्तानी से विवाह कर कर यहाँ पर आए, जो कि छत्रसाल की बेटी थी, और इस बात से जो उनकी पहली पत्नी थी बाजीराव पेशवा की वो खुश नहीं थी, क्योंकि बाजीराव पेशवा जो थे वो उच्च वर्ग के ब्राह्मण वर्ग के थे और जो मस्तानी थी वो मुस्लिम वर्ग की थी, उनकी जो माँ थी वो मुस्लिम थी। तो इसी वजह से जो पूरे मंत्रीगण थे या फिर बाजीराव पेशवा की जो पत्नी थी वो खुश नहीं थे। तो इस वाले हिस्से में है ना मस्तानी को रहने का कोई स्थान नहीं दिया था। तो बाजीराव पेशवा ने पास में ही मस्तानी महल का निर्माण भी करवाया था, उसको भी हम विजिट करेंगे। बाकी आसपास की छोटी बड़ी इमारतों को और देखते क्या कुछ देखने को हमें मिलने वाला है। यहाँ पर आपको इस प्रकार के छोटे बड़े जो पानी के हौज हैं वो दिखाई देंगे, जो
अंदर की तरफ से एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड हैं। आज के वक्त में तो हमें इसका जो पाइप सिस्टम है वो समझ में नहीं आएगा, लेकिन जब आप इनको ध्यान से देखेंगे ना तो इनके अंदर कहीं ना कहीं होल दिखाई देंगे, जिसकी वजह से ये आपस में कनेक्टेड बने हुए हैं। शनिवार वाड़े के अंदर छोटी छोटी काफ़ी सारी इमारतें। दोस्तों ये वाली जो इमारत अभी आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, ये है रेजिडेंट पॉइंट ऑफ अमृतराव पेशवा का, और जिनका शासनकाल था 1764 से लेकर 1824 तक का। और ये एडॉप्टेड सन थे रघुनाथ राव के और आनंदीबाई के, और वो इसी स्थान पर रहा करते थे। आज के वक्त में हम उनका ये वाला जो पूरा पैलेस का स्थान है वो देख भी पा रहे हैं, और अलग अलग यहाँ पे जो समय के ड्रेन सिस्टम है, पानी फाउंटेन सिस्टम, वो भी देखने मिल रहे हैं। अब ये वाला जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये है गोदूबाई रेजिडेंसी। और ये जो थे ना बालाजी विश्वनाथ जो थे, जो पहले पेशवा थे, उनके भाई की पत्नी थी गोदूबाई जी, और इसको बाजीराव जी के द्वारा बनवाया गया था। और ये शनिवार वाड़े का एक बहुत अहम भाग हुआ करता था। थोड़ी सी हम इमारतें इधर भी देख लेते हैं दोस्तों। आप आगे की तरफ एक बार आइए। छत्रपति शाहू और पेशवाओं की जब कभी भी मीटिंग होती थी तो उनका ऑफिस बना हुआ था दोस्तों इस स्थान पर। आज के वक्त में यहाँ पर बना हुआ ये पूरा स्थान उनके ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए इस्तेमाल में आया करता था। एक वक्त पहले काफ़ी ऊंचा मंजिल रहा था, जो आग के चपेट में आने के बाद में यहाँ पर इसका कोई भी हिस्सा आज हमें बचा हुआ नहीं दिखाई देता है। सिर्फ और सिर्फ एक गार्डन वाला पोर्शन दिखाई देता है, और इसी गार्डन वाले पोर्शन में यहाँ की शान बढ़ाता एक और ऐसा हिस्सा जहाँ पर लोटस के जैसा फाउंटेन हमें दिखाई देगा। दोस्तों इसे कहा जाता है हजारी करंजे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लोटस की शेप का बना हुआ फाउंटेन सिस्टम इस पूरे हिस्से की एक शान को बढ़ाता है। और ये जो बना हुआ है ना पूरा, ये 16 इसकी पंखुड़ियाँ आपको यहाँ पे दिखाई दे रही होंगी। और इसी के साथ के अंदर यहाँ पर ना अलग अलग जो नृत्यिकाएँ थी वो डांस किया करती थी। सो ये उस समय का सबसे ज़्यादा आकर्षण का बिंदु हुआ करता था। इसी के साथ साथ में दोस्तों हम आगे की तरफ यदि चलते हैं तो अब हम उन कुछ शूरवीरों की बात करने वाले हैं जिन्होंने मराठाओं की साम्राज्य को बढ़ाने के लिए 1761 के वक्त में पानीपत के तीसरे युद्ध काला अम्ब नामक स्थान पर वहाँ पर लड़ाई करी और अपनी थोड़ी सी सेना के दम पर विदेशी आक्रांता को रोक कर रखा था। सो दोस्तों ये वाला जो आपको हिस्सा दिखाई दे रहा है इसे कहा जाता है रेजिडेंसी पॉइंट ऑफ सदाशिवराव भाऊ, और ये पानीपत के 1761 के युद्ध में लड़ते लड़ते वीरगति को प्राप्त हो गए थे। बताते हैं कि सदाशिवराव जो थे वो बाजीराव प्रथम के नेफ्यू थे, और चीमाजी अप्पा थे वो भाई थे बाजीराव प्रथम के, और ये पानीपत के युद्ध में वीरगति को प्राप्त हो गए थे। ये वाला जो दोस्तों हमें स्थान दिखाई दे रहा है जहाँ पर अलग अलग हमें टूटे हुए कुछ अवशेष मात्र दिखाई पड़ते हैं, इसे बोलते हैं रेजिडेंसी पॉइंट ऑफ माधवराव पेशवा प्रथम। और ये भी पानीपत के युद्ध में लड़ते लड़ते वीरगति को प्राप्त हो गए थे। इनकी सेना बहुत कम थी दोस्तों, इस वजह से यहाँ पे हमें कुछ और सिस्टम्स दिखाई दे रहे हैं, इनको भी कैद करते हैं। दोस्तों आप अपनी नज़र को यहाँ लेकर जाएंगे ना तो मुख्य जो फीमेल थी ना इस पूरे पेशवाओं के शासनकाल में, उन सभी के यहाँ पर घर बने हैं, जो एक वक्त पहले बैठकर कुछ मीटिंग किया करते थे, कुछ अहम फैसले वो लोग भी लिया करते थे। और इसी के साथ साथ में यहाँ पर भी हमें एक भाग देखने का मौका मिल रहा है। पहले आप इसकी पूरी स्ट्रक्चर को देख लीजिए भाई, आपको कहाँ से ये खंडर दिखाई देता है, कहाँ पर फाउंटेन सिस्टम दिखाई देता है। इस वाले स्थान पर पानी को खींचने का रहट लगा हुआ था, जहां से पानी की सप्लाई इस पूरे हिस्से में की जाती थी। आज के वक्त में हम इस किले के सबसे पिछले हिस्से पर आ चुके हैं, और यहाँ से भी हमें काफ़ी सारे पानी के कलेक्शन के पॉइंट दिखाई दे रहे हैं। पीछे की तरफ एक आपको कुआं भी दिखाई दे रहा है, जहाँ से पानी को खींचकर इस पूरे शनिवार वाड़ा के अंदर पानी की सप्लाई की जाती थी। और यहाँ पे लगा हुआ था पानी को खींचने का रहट। ये छोटे बड़े पॉइंट बने हौज से हमें दिखाई देते हैं। यहाँ पर भी कुछ इमारतें बनी हुई हैं, इनको भी हम देख लेते हैं एक बार। इधर आइए आप, ये देखिए, इससे साफ पता लगता है कि ये जो हिस्सा था ना वो कितना अहम रहा होगा। अब कुछ दरवाज़ों की हम बात करेंगे, जिसके लिए हमें थोड़ा आगे जाना पड़ेगा। अब हम शनिवार वाड़े के पहुंच चुके हैं नारायण दरवाजे को देखने के लिए, और यही वो दरवाज़ा है जिसकी वजह से इस पूरे किले के अंदर भूतिया घटनाओं की जो चर्चा है वो बड़ी है।
नारायण राव जो थे वो इसी स्थान पर जल रहे थे और अपने काका यानी कि चाचा को पुकार रहे थे बचाने के लिए। और जलते जलते जब उनकी डेथ हो गई, मृत्यु हो गई, तो बताते उसके बाद से कई बार इस स्थान पर उनकी जो वो चीखने की आवाज़ है वो लोगों को आई है। सो ये वाला जो हिस्सा है वो आज के वक्त में तो बंद किया हुआ है और यहाँ पर एक वक्त पहले जामुन का पेड़ हुआ करता था, जिसकी वजह से इसे जम्बुल दरवाजे के नाम से भी जाना जाता है। और जो काका थे रघुनाथ दास, उन्होंने अपने भतीजे को जलते वक्त भी नहीं बचाया, क्योंकि पहले से ना रघुनाथ दास जो थे वो नारायण राव से थोड़ा सा जेलसी फील करते थे, उनको सत्ता का लालच था और वो सत्ता में आना चाहते थे। इतिहासकार ऐसा लिखते। तो यही वो स्थान है जिसकी वजह से शनिवार वाड़े का जो पूरा ये वाड़ा है वो भूतिया कहानियों के साथ में बढ़ चुका है। दोस्तों यहाँ पर आप एक दूसरी इमारत को देख रहे हैं। ये एक बंगला बना हुआ था 2 मंजिला, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल नहीं पता लगती है और हर बंगले के अंदर सारी जो सुविधाएं थी वो उपलब्ध रहा करती थी। नहाने का सिस्टम इसमें हुआ करता था, पानी को आगे प्रोसीड करने का सिस्टम होता था, इनके सोने के बड़े बड़े कक्ष हुआ करते थे। सो सारी की सारी जो व्यवस्था थी वो इनके अंदर आज भी हम देख पा रहे हैं, लेकिन इनका से ज़मीनी जो स्तर है वो यहाँ पर बचा हुआ है। पत्थरों की जगह जब ईंट का निर्माण यहाँ पे किया गया तो पत्थर जो थे वो चीच वाड़ा की खदान से लाए गए थे, चूना जो था वो जेजोरी खदान से लाया गया था और जो लकड़ियाँ हैं वो टीक की थी जो कि जुनार के जंगलों से लाई गई थी। 625 एकड़ में फैला हुआ पूरा शनिवार वाड़ा अपने आप में पूना के मध्य में स्थित है, जो कि बहुत अहम इमारत बनी हुई है। शनिवार वाड़े के अंदर कुल मिलाकर 5 दरवाजे हैं, जिनमें से अब हम पहुंच चुके हैं इस दरवाजे को देखने के लिए। उसकी खासियत है दोस्तों मस्तानी दरवाजे के नाम से जाना जाता है ये। और ऐसा बताते हैं कि जो इस घराने के लोग थे ना वो मस्तानी को पसंद नहीं किया करते थे, इसी वजह से यहाँ पर एक अलग दिशा में दरवाज़ा बनाया गया था। जब कभी भी मस्तानी को बाहर जाना होता था, आना होता था, तो इसी दरवाजे का प्रयोग वो किया करती थी। शुरुआत होती है दोस्तों 1728 के वक्त से, जिस समय छत्रसाल के ऊपर मोहम्मद खान बंगश अपनी बहुत बड़ी सेना लेकर आ गया था और उस समय छत्रसाल ने मदद मांगी थी बाजीराव प्रथम पेशवा की। और उस समय इन्होंने मदद करने के बाद में जब छत्रसाल को जितवा दिया था तो उसका तकरीबन 1/3 जो हिस्सा था छत्रसाल ने, जो महाराज थे उन्होंने 1/3 जो हिस्सा था वो पेशवा बाजीराव प्रथम को दे दिया था, जिसमें से झांसी का हिस्सा हो गया, सागर का हिस्सा हो गया, आसपास का जो पूरा हिस्सा था। और साथ साथ में जो उनकी बेटी थी जिनका नाम था मस्तानी, उसकी शादी भी उन्होंने पेशवा बाजीराव प्रथम से कर दी थी। ऐसा बताते कि दोनों एक दूसरे से बेहद प्यार करते थे। और जो मस्तानी थी ना, उनकी जो माँ थी रूहानी बेगम, वो मुस्लिम थी और इसी वजह से शनिवार वाड़े घराने के जो लोग थे ना वो मस्तानी को पसंद नहीं किया करते थे। तो इस वजह से पेशवा बाजीराव प्रथम ने उनके लिए पास में एक अलग महल बनवाया था और उस महल में आने जाने का जो रास्ता हुआ करता था वो यही वाला हिस्सा होता था, जिसको आज हम यहाँ पर देख रहे हैं। और इसी दरवाजे को हम अली बहादुर दरवाजे के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर हमने महाराज छत्रसाल की, मस्तानी की और पेशवा बाजीराव प्रथम की स्टोरी को देखा। और अब चलते हैं दोस्तों हम मस्तानी के महल को देखने के लिए। आ जाइए।